एक टावल नाम का लड़का अपने दोस्त के साथ टॉयलेट में था। तभी एक जैक नाम का लड़का आकर उसके दोस्त की जेब से उसका पर्स निकालने लगा, पर जैसे ही उसने पर्स निकाला वो लड़का पीछे मुड़कर देखने लगा, पर उसने सुसु करना बंद नहीं किया और जैक का सुंदर चेहरा सुनहरा हो गया। फिर जैक वहाँ से तुरंत भाग गया। इंडोनेशिया में एक लड़का एक बंदर को डंडी से परेशान कर रहा था। पहले तो बंदर ने उससे कुछ नहीं कहा, पर तभी उस लड़के ने उसे डंडी से जोर से मारा, जिससे बंदर बहुत ज्यादा गुस्सा हो गया। फिर बंदर ने उस लड़के पे हमला कर दिया और उसे नीचे गिरा दिया। वो लड़का फिर खड़ा होकर भागा, पर फिर से गिर गया। उस बंदर ने उसकी पैंट उतार दी। लड़के के आसपास भीड़ इकट्ठा हो गई और सबने उसकी फोटो खींचकर उसे फेमस कर दिया। अमेरिका में कैथरीन नाम की जू कीपर थी। उसने देखा कि एक औरत एक लामा का मजाक उड़ा रही है। दरअसल उस लामा की मुंह की हड्डी टेढ़ी थी, जिसकी वजह से वो थोड़ी अलग दिखती थी। कैथरीन को ये सब देखकर बहुत ज्यादा गुस्सा आया, पर तभी उसने देखा कि लामा ने उस औरत के मुंह में थूक दिया। वो औरत वहाँ से भाग गई और फिर कैथरीन ने उस लामा को ढेर सारा खाना